बाबा इस बार इतनी ठंड पड़ रही है और आपको बिल्कुल ठंड नहीं लग रही। कभी नहीं बच्चा। बाबा हमें भी ठंड से बचने का कोई उपाय बताइए ना। तो चुनो 21 साल की साधना या फिर अदरक वाली चाय। यार 21 साल साधना कौन करेगा, अदरक वाली चाय ले लेते हैं। भाई पर एक बार और सोच ले। अबे सोच लिया मैंने, बाबा मुझसे ज्यादा बुद्धिमान होगा कहीं। अदरक वाली चाय। पक्का ना? एक बार और सोच लो। सोच लिया। ठीक है बच्चा, साधना अदरक वाली चाय लाना। अच्छा जी अभी लाई। बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय मां लक्ष्मी। पागल है क्या?